हमारे मोलम थे डॉक्टर जमालदीन साहब वो जो होते हैं ना रेसेंशिएट डॉक्टर इस टाइप के पहले डॉक्टर हुआ करते थे कंपाउंडर बने फिर अकल जहीन होने की वजह से आता आस्ता सीख गए उनको जिगर का कैंसर हो गया अब उनको मैंने कोशिश की समझाने की कि देखें ये इनका एलोपैथिक में इलाज नहीं है अब मुझसे इलाज करवाएं लेकिन उन्होंने इसरार किया कि मुझे आप एलोपैथिक इलाज करवाएं और लाहौर में हॉस्पिटल अस्पताल में, में भेजें तो मैं समझ गया कि इनको हालत ऐसी ख़तरनाक है अगर खुदा ना था मेरे हाथों में गए तो सरों ने मुझे पीछा नहीं छोड़ना चाहिए होंगे पैसे बचाने के लिए मरीज मार दिया मैंने उनको डॉक्टर हक साहब हमारे रेडियोलॉजिस्ट लाहौर में होते थे प्रोफेसर थे कॉलेज में भी प्रोफेसर थे और अपने हेड के डिपार्टमेंट के हेड थे उनके पास भिजवाया उन्होंने एक महीना तक उनका इलाज किया कीमोथेरेपी भी की रेड, रेडियो इलाज भी किया एक महीने के बाद उन्होंने मुझे कहा कि इसकी कोई सूरत नहीं है और मैं मजबूर हूँ जो हम कर सकते थे कर चुके हैं वापस लेके आए बहुत बुरा हाल था उससे बात भी ठीक नहीं होती थी फिर मैंने उनसे पूछा तो उनके बच्चों ने कहा कि अब कहते हैं कि हमें यहाँ अस्पताल में दाखल करा दो मियामर के हाथ में बड़ी छपाया मैंने कहा ठीक है एक हफ्ते के बाद भी हमारे का फोन आया कि कोई सूरत नहीं है जो कुछ वो कर सकते थे वो किए उससे ज़्यादा यहाँ हो ही नहीं सकता और अब इनके तीन दिन मेरे ख्याल में ज़्यादा से ज़्यादा हैं मेरा मशवरा ये है कि ये घर चले जाए अपने घर में आराम से जान दें क्योंकि अस्पताल में वैसे भी अच्छा नहीं लगता इस हालत में लोग आ रहे हैं और हालत बहुत नाजुक है तो उनका बच्चा रोता रोता मेरे पास आया कि अब तो ये कह रहे हैं मैंने कहा तीन दिन हैं तुम तीन दिन होम्योपैथिक इलाज करा दो और फिर देखो अल्लाह ताली फजल सुनाए खैर तो। वो उनको ले आए घर उनको मैंने तीन दिन होम्योपैथी नुस्खा दिया मुझे याद है नुस्खा क्या था सल्फर थर्टी में दिन में चार दफ़ा और ब्रायोनिया टू हंड्रेड में रोजाना एक दो दफ़ा और कार्डुस मेरानस एक होम्योपैथिक दवा है जो मदर टिक्चर में इस्तेमाल होती है लिवर के लिए जिगर के लिए बहुत मुफीद दवा है इसके कतरे मैंने कहा आप देना शुरू कर दें अब मुझे तफ्ल याद नहीं कि क्यों मैंने ये तजवीज़ किया था मगर बाद में मैंने देखा कि जिगर के लिए ये नुस्खा अमून बहुत ही अच्छा है और यह सैफी को भी यही दिलवाया था मैंने याद है ना आपकी अभी तो जिगर की खराबियों के लिए ज़रूरी नहीं कैंसर ही हो अगर वो हो, आम यरकान मामूली हेपेटाइटिस बी होता है और कई किस्म की बीमारियां हैं उनमें बिलमूम यह काम करता है मुफीद है तो तीन दिन के अंदर बजाय इसके कि वो मरते या मौत के करीब जाते उनका बेटा आया मेरे पास दौड़ा दौड़ा कि अब्बा को कुछ तलब हो गई है पैदा तो खाने पीने की ख्वाहिश पैदा हुई जो कई महीने से मरी हुई थी और आज उन्होंने उसका जूस मांगा है ऑरेंज जूस तो मौसम नहीं था ऑरेंज का लेकिन हमारे पास ऑरेंज स्क्वाश की बोतलें बना करती थी उस जमाने में बड़ा रिवाज था घरों में तो वो मैंने बोतलें दी उनको मैंने कहा ये ऑरेंज जूस तो है नहीं स्क्वाश पिलाओ उन्होंने ऑरेंज स्क्वाश शुरू कराया चंद दिन के बाद के लिए अब और कुछ मांग रहे हैं क्या दें फिर उनको पतला शोरबा और आहिस्ता आहिस्ता उसमें फुलके का पापड़ डाल के फिर और ग शुरू हुई और दो चार महीने के अंदर वक्फ़ जदीद में रिपोर्ट कर दी कि मुझसे काम लें और उसके बाद कितने साल वह रहे हैं मेरा ख्याल है चौदह पंद्रह साल तो रहे हैं कम अज़ कम उस बीमारी के बाद या ज़्यादा इससे भी बाकायदा फील्ड में काम किया है ट्राइप उसका जिगर के कैंसर का कोई नामो निशान भी नहीं रहा